आपकी वॉशिंग मशीन बाहर से चमकती है, लेकिन अंदर छिपा है गंदगी का राज, डिटर्जेंट की जमी परतें, लिंट और बैक्टीरिया जो हर धुलाई में बढ़ते जाते हैं। चिंता मत कीजिए, होमैक्स होम अप्लायंस सर्विस है ना। हमारे एक्सपर्ट्स आपकी मशीन को डीप क्लीन करते हैं ताकि वो नई जैसी चले, बिना बदबू, बिना आवाज, बस साफ कपड़े। अपना घर रखें ताजा। आज ही होमैक्स वॉश सर्विस बुक करें, कॉल या व्हाट्सएप करें 9